क्या आपने कभी सोचा है कि कोल्ड ड्रिंक की कैन के अंदर कौन सा लाइटर छेद कर पाएगा? सबसे पहले आता है जापान का लाइटर। जापान का लाइटर इसे छेद करने की कोशिश करता है, लेकिन जापान के लाइटर से कुछ भी नहीं होता है। जब बारी है चीन के लाइटर की, चीन का लाइटर इसे जलाने की कोशिश करता है, लेकिन चीन का लाइटर भी कुछ भी नहीं कर पाता है। अब आगे आएगा इस पाकिस्तान। अब पाकिस्तान भी कुछ भी नहीं कर पाता है। मुझे तो ऐसे लगता है, लेकिन गाइस पाकिस्तान ने कुछ भी नहीं कर पाया है। लेकिन आगे इंडिया ने क्या किया उसे देखने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक करो, अगर आप पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल से अपने देश का नाम कमेंट करो। देखते सबसे ज्यादा पावरफुल देश कौन। ठीक है गाइस, इंडिया ने तो बहुत बड़ा छेद कर दिया।